हाय गाइस, मैं थारू भाई विष्णु भूचावास। अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो तो मैं आपको बताऊंगा फनी साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करते हैं। अगर आप यूट्यूब, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो उसमें साउंड इफेक्ट को इस्तेमाल करने पर आपकी वीडियो है वो बहुत ही एक्टिव दिखेगी। और अगर आप इंस्टाग्राम, फेसबुक पर वीडियो डालकर भी साउंड इफेक्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आपकी जो वीडियो है वो इतनी ज़्यादा एक्टिव नहीं दिखेगी। तो मैं आज थाने ई बात खातिर बताऊंगा कि साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो गाइज, अगर आप साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करना सीखना चाहते हैं तो मेरी ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलो मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं। तो हाय गाइस, आप आ गया अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। और स्क्रीन पे जाने के बाद आपको जाना है गूगल पर। गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च मारना है माई इंस्टेंस। माई इंस्टेंस को आपको डाउनलोड क्लिक करके आपकी जो पहली जो फाइल ओपन होती है उस पे जाके आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद वो जो ऑडियो है, वो जो इफेक्ट है वो आपके सामने आ जाएगा। तो पहली जो आवाज है मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो आपको पहले तीन ऑप्शन दिखेंगे नीचे। पहले तो लाइक और शेयर और एक कॉपी का आपको जो नीचे निशान दिख रहा है, पहले तो आपको तीर के निशान पे क्लिक करना है। तीर के निशान पे क्लिक करने के बाद जो डाउनलोड फाइल होती है वो आपके पहले से ही फोन में अवेलेबल होती है। और वहाँ पे जाके आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद आपकी जो आवाज है वह आवाज डाउनलोड हो जाएगी। तो मैं आपको सुन के दिखाता हूँ। तो चलो हम और आवाज को डाउनलोड करते हैं। हम भाइयों वाली आवाज है वो हम डाउनलोड करके आपको दिखाते हैं। तो हमने तीर के निशान पे क्लिक किया और हम फाइल पे टैप किया। और टैप करने के बाद जो राम राम भाइयों वाला इफेक्ट है वो आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। तो डाउनलोड रोम रोम भाइयों। तो इसी तरह आप तरह की आवाज लगा सकते हैं। तो हाय गाइस, थाना आ वीडियो किसी को लगी? अगर मेरी वीडियो थाने से अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर करना। और इस वीडियो जो साउंड इफेक्ट है उसे आपको डाउनलोड करने पर कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। तो धन्यवाद।